तो गाइस देखो अमरकंटक का शानदार व्यू और साथ में हमारे भाई लोग चलते हुए एक साथ। देखो कितना ही सुंदर व्यू। और ये देखो भाई इतना शानदार नज़ारा है भाई। तो आप लोग भी आओ यार, अमरकंटक घूमो, काफ़ी अच्छा जगह है अमरकंटक। थोड़ा चढ़ने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, एकदम हाथ पैर दर्द, पैर थोड़ा दर्द करने लगे। ये देखो भाई, ये भाई साहब यही करना है भाई, एक बार और।